प्रशांत जी बोल रहे हैं ना कि आप अपने बच्चों के लिए वोट करिए। आज तक लालू यादव या नीतीश कुमार जो भी लोग आए हैं उन्होंने कभी ये नारा दिया है कि आप अपने बच्चों के लिए वोट कीजिए। वो अपने बेटा के लिए। हमारा बेटा 9वां पास है, मुख्यमंत्री बनेगा और हमारा बेटा इंजीनियरिंग करके वो रोड पे घूमेगा। इस बार इस बात का लड़ाई है। प्रशांत जी का नारा है कि आप अपने बच्चों के लिए वोट करिए। युवाओं का में देख लीजिए इसमें। और भाड़ा पर जो लाने की बात है, इसमें आप रोड पे अपने नजर से आप लोग पत्रकारिता करते हैं, चैनल चलाते हैं, देखिए कि इसमें भाड़े वाले कितने लोग हैं या अपने खर्च से आने वाले